अगर आप हिचकी का शिकार हैं, आपको बहुत ज़्यादा हिचकी आती है, या तो हिचकी आती नहीं है, आए तो काफ़ी देर बंद नहीं होती, इसका एक बेहतरीन कुलिया आपको बता रहा हूँ जो कि सुन्नत मुबारक है आप सल्लम की। इस पे अमल करके आप फ़ौरी तौर पर राहत हासिल कर सकते हैं। आपने करना क्या है, मसवाक करना है आपने, बस इसकी आदत बनाएं। 1-2 दिन करके आपको पता चल जाएगा कि इससे हिचकी बंद हो गई है। मसवाक करने के बाद इसका लुआब थोड़ी देर मुंह में फेरना है। तो इसे करके देखिए और इसका फ़ायदा उठाइए। अल्लाह हाफ़िज़।